कपड़े फोड़ने वाले हैं। मुझको फोन में आने बोलो, मेरा हाथ हो गई हो। खाएगा? नहीं, हमको चाय नहीं खाना। आपके लिए डिम सिद्ध करता है एक अंडा। माँ छोटा बच्चा को स्कूल ले देंगे। अच्छा ठीक है, मैं तो बहुत अच्छा करता है। और बास्केटबॉल। चलो आप केला खाओ, चलो। मिठू तू क्या खाएगा? बादाम खाएगा? मिठू वाला फोन ही खा दो। मैं तो नहीं जानता है। प्लीज।